देखो बच्चों, ये है एक्सकवेटर। एक्सकवेटर को हिंदी में कहते हैं खुदाई यंत्र। ये बड़ी मशीन मिट्टी और पत्थर ढोने का काम करती है। देखो बच्चों, ये है डंप ट्रक। डंप ट्रक को हिंदी में डंप ट्रक कहते हैं। इसमें मिट्टी, रेत या पत्थर ढोया जाता है। देखो बच्चों, ये है क्रेन। क्रेन को हिंदी में क्रेन कहते हैं। ये भारी सामान को ऊंचाई तक उठाने का काम करती है। देखो बच्चों, ये है बुलडोजर। बुलडोजर को हिंदी में बुलडोजर कहते हैं। ये मिट्टी और पत्थर को ढकेल कर रास्ता साफ करता है। देखो बच्चों, ये है रोड रोलर। रोड रोलर को हिंदी में सड़क बेलन कहते हैं। इसके बड़े बड़े रोलर सड़क को दबाकर समतल बनाते हैं। देखो बच्चों, ये है सीमेंट मिक्सर। सीमेंट मिक्सर को हिंदी में सीमेंट मिक्सर कहते हैं। इसमें सीमेंट, रेत और पानी मिलाकर कंक्रीट को तैयार किया जाता है। देखो बच्चों, ये है रोड ग्लाइडर। रोड ग्लाइडर को हिंदी में सड़क ग्लाइडर कहते हैं। यह सड़क को सीधा और सपाट करने के लिए काम करता है। देखो बच्चों, ये है सीजर लिफ्ट। सीजर लिफ्ट को हिंदी में सीजर लिफ्ट कहते हैं। यह मशीन ऊपर नीचे जाती है, जैसे कैंची की तरह खुलती और बंद होती है। देखो बच्चों, ये है बकेट ट्रक। बकेट ट्रक को हिंदी में बकेट ट्रक कहते हैं। इसके ऊपर बकेट जैसी टोकरी लगी होती है, जिसपे लोग खड़े होकर आसानी से काम करते हैं। देखो बच्चों, ये है बैक होआई। बैक होआई को हिंदी में बैक होआई कहते हैं। ये छोटी खुदाई और मिट्टी गड्ढा में काम करता है। देखो बच्चों, ये है ड्रिल ट्रक। ड्रिल ट्रक को हिंदी में ड्रिल ट्रक कहते हैं। ये जमीन में गड्ढा या छेद करने के लिए काम करता है। देखो बच्चों, ये है ट्रैक्टर। ट्रैक्टर को हिंदी में ट्रैक्टर कहते हैं। ये खेत जोतने और सामान खींचने का काम करता है। देखो बच्चों, ये है हार्वेस्टर। हार्वेस्टर को हिंदी में हार्वेस्टर कहते हैं। ये खेतों में फसल काटना और दाना को अलग करने का काम करता है। देखो बच्चों, ये है कंस्ट्रक्शन क्रेन। कंस्ट्रक्शन क्रेन को हिंदी में निर्माण क्रेन कहते हैं। ये इमारत को निर्माण के लिए लोहा और सीमेंट बड़ी चीजों को उठाता है। देखो बच्चों, ये है डिमोलेशन क्रेन। डिमोलेशन क्रेन को हिंदी में डिमोलेशन क्रेन कहते हैं। इसका उपयोग पुरानी इमारत को तोड़ने के लिए किया जाता है। देखो बच्चों, ये है फैलेट जैक। फैलेट जैक को हिंदी में फैलेट जैक कहते हैं। यह छोटी मशीन गोदाम में सामान उठाने और खींचने के लिए काम करती है। देखो बच्चों, ये है फैलेट बैग ट्रक। फैलेट बैग ट्रक को हिंदी में फैलेट बैग ट्रक कहते हैं। यह सामान और जैसे लोहा, छड़, लकड़ी या मशीन रखने का काम करती है। देखो बच्चों, ये है फ्यूल ट्रक। फ्यूल ट्रक को हिंदी में फ्यूल ट्रक कहते हैं। इसमें पेट्रोल या डीजल भरा जाता है। देखो बच्चों, ये है फोर्कलिफ्ट ट्रक, जिसको हिंदी में कहते हैं फोर्कलिफ्ट ट्रक। इसका इस्तेमाल गोदाम और फैक्ट्री में बहुत किया जाता है। देखो बच्चों, ये है लोडर। लोडर को हिंदी में लोडर कहते हैं। यह मिट्टी, रेत, पत्थर और मलबा उठाने का काम करता है। तो बच्चों, आज हमने सीखा निर्माण वाहनों के नाम। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करिए।